की भी। आप ओके, नाउ इट इज नाउ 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 इट इज एक्सप्लेन। जी सर, यस सर, हाँ राजेंद्र सर, मोस्ट वेलकम। सर धन्यवाद सर, थैंक यू। नाउ इट इज बीइंग रिकॉर्डेड। ओवर टू यू द ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी डॉक्टर सुनीता वर्मा, एसोसिएट प्रोफेसर बॉटनी, क्राइस्ट चर्च कॉलेज, कानपुर। थैंक यू सर, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू, स्पेशल वेलकम टू ऑल द स्पीकर्स एंड ऑल द पार्टिसिपेंट्स इन टूडेज लेक्चर सीरीज जॉइंटली ऑर्गेनाइज बाई डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी, क्राइस्ट चर्च कॉलेज, डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी, एस एस कॉलेज शाहजहाँपुर, सोसाइटी फॉर रिसर्च इन बायोलॉजिकल साइंसेज एंड प्रज्ञा परिषद। वार्म वेलकम टू ऑल, a warm welcome to everyone, a special welcome to our speaker Dr. Atul Upreti, who is an assistant professor in the department of zoology, government pg college, Bazpur. He earned his doctorate in characterization of gonadotropin releasing hormone receptor gene of goat from Rohilkhand University. With a teaching and research experience of 10 years, he has worked as senior research fellow in laboratory of genetic engineering in EU Caryotes Division of Biochemistry, Indian Veterinary Research Institute, Bareilly. He has published two research papers in international journals. His work on gene sequence has been submitted to National Center for Biology Biotechnology Information, USA. With this brief introduction, I hand over to Dr. Atul Upreti to deliver his talk on DNA polymerase, some facts and notes. Over to Atul Upreti, sir. Thank you, ma'am. Thank you very much. आदर्श सर, बस मुझे इतना बता दीजिएगा, मेरी स्लाइड दिख रही है क्योंकि बीच में कोई और भी प्रेजेंट कर दिख रही है और चल भी रही है, मतलब आगे। ठीक है, थैंक यू। तो थैंक यू डॉक्टर आदर्श पांडे एंड द एंटायर ऑर्गेनाइजिंग कमेटी फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू डिलीवर दिस टॉक। हेलो, हाँ सुनो, आप बोलिए बोलिए, वी आर लिसनिंग। ठीक है, ठीक है सर। सो आई एम जस्ट the topic of my today's lecture would be DNA polymerase, some facts and notes. और मैं तीन चीजों पर खास तौर पर इसमें डिस्कस करूंगा जो इसकी काइनेटिक प्रॉपर्टीज है, थ्री काइनेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ डीएनए पॉलीमरेज़। कुछ रेफरेंसेज मैंने इसमें लिए हैं, एक वॉटसन की बुक से कुछ मेटर लिया है, कुछ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी वीवर रॉबर्ट की बुक से, और बायोकेमिस्ट्री गैरेट एंड ग्रिशैम मेरी बहुत फेवरेट बुक है, इससे कुछ लिया है, और दो पेपर्स मैंने स्टडी किए, हालांकि उससे बहुत ज़्यादा मैंने मटेरियल नहीं लिया है, लेकिन जो आइडिया था उनका, जो सीक्वेंस ऑफ लेक्चर थी उनकी, वो बहुत अच्छा मुझे लगा, तो उसको मैंने तो लिया। सर अपनी स्लाइड मैग्नीफाई कर लीजिए, फुल स्क्रीन पे कर लीजिए। मैम अब दिख रही है, ये वाली स्लाइड नहीं दिख रही है, लेकिन फुल स्क्रीन पे नहीं दिख रही है। मैम ये मेरी हां दिख रही है, दिख रही है, फुल स्क्रीन दिख रही है, फुल स्क्रीन दिख रही है। मोबाइल पे भी ज़ूम कर सकते हैं, अपने आप भी ज़ूम कर सकते हैं आप। जी, योर स्लाइड इज क्लियर सर, वेरी क्लियर। योर सर, थैंक यू सर, क्लियर, वेरी क्लियर। Make it very different from other enzymes. And the target audience would be the undergraduate and postgraduate students from various degree colleges with some basic understanding of molecular biology. So I am not going to discuss the very basic terms and processes of molecular biology. By the end of this lecture, students should be able to make appropriate use of terms like fidelity, in fact, kinetic selection and processivity with respect of to DNA polymerase. And my lecture would be divided into two parts. The first and the very small part is the definition and different functions of DNA polymerases. And in second part, I will discuss three kinetic properties of DNA polymerases, which would be the main part of this lecture. Now, what is the definition of DNA polymerase? Most of the time, we define DNA polymerase as enzyme which replicates DNA. Now, it's not accurate. It's not wrong, but it is not accurate also. One should define DNA polymerase as enzyme, any enzyme which can polymerize a DNA strand.
that is enzymes which can add a deoxyribonucleotide at the 3' end of a DNA chain. Now, there are different reactions which are catalyzed by DNA polymerases. Three basic groups of these reactions are: the very first is the repair of DNA. An example of such enzyme, such DNA polymerase is DNA polymerase 1 of E. coli. I am using only E. coli DNA polymerases because it is well studied. And then the second group, of course, is those which replicate DNA, replication of DNA. An example is DNA polymerase 3 holoenzyme, and replication is DNA-dependent DNA synthesis. So enzyme is DNA-dependent DNA polymerase. And the third and the most important, and sometimes मुझे लगता है जिसको भूल जाते हैं लोग मेंशन करना है कि ये भी एक डीएनए पॉलीमरेज रिएक्शन है, दैट इज रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन. रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन इज आरएनए डिपेंडेंट डीएनए सिंथेसिस. सिंस इट इज अ पॉलीमराइजेशन रिएक्शन ऑफ डीएनए चेन, इट इज ऑल्सो ए डीएनए पॉलीमराइज रिएक्शन, एंड द एंजाइम इज रिवर्स, एंजाइम रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एक्चुअली इज ए डीएनए पॉलीमरेज. इट इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम ऑल अदर डीएनए पॉलीमरेजेस, एंड इट इज फाउंड इन RNA viruses. The term reverse transcription could mislead, as the very reaction named reverse transcription is actually not a reverse reaction of transcription. हम लोग इसको कभी अलग से study करेंगे, लेकिन ये mention करना जरूरी है कि transcription जब हम लोग कहते हैं, हम लोग बहुत आसानी से कह देते हैं DNA से RNA का बनना, ये कोई उसकी definition हुई नहीं है, तो एक बहुत general हम लोग central dogma का term हम लोग उठा के use कर लेते हैं, क्योंकि किस तरह के डीएनए से कौन सा आरएनए बन रहा है, दैट वुड एक्चुअली डिफाइन द रिएक्शन. और यहां पर न सिर्फ एंजाइम बल्कि सबस्ट्रेट और प्रोडक्ट तीनों अलग हैं, इसलिए ये दोनों एक दूसरे के रिवर्स रिएक्शन नहीं है. दीज टू आर टू इंडिपेंडेंट रिएक्शंस विद डिफरेंट सबस्ट्रेट्स, डिफरेंट प्रोडक्ट्स, डिफरेंट एंजाइम्स एंड डिफरेंट मैकेनिज्म. सो द टर्म रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कुड मिसलीड सम टाइम, इट इज नॉट वेरी एक्यूरेट टर्म इटसेल्फ. Now, we'll discuss mainly enzymes replicating DNA. For example, the DNA polymerase 3 holoenzyme. The term holoenzyme, whole means complete, indicates that it is a multi-subunit enzyme, and in fact, there are 10 different subunits. The term core enzyme refers to the enzyme sufficient to polymerize DNA. Clearly, the holoenzyme is the bigger one, more efficient one, and the core enzyme is smaller and less efficient. We'll see it later also. Now, the three kinetic properties of DNA polymerases I would like to discuss today are fidelity of enzyme, steric exclusion of these enzymes, and processivity of these three this enzyme DNA polymerase holoenzyme. So first, the fidelity or the accuracy of this enzyme. Now, the polymerase 3 core, which is the smaller one and less efficient one, remember, makes about one pairing mistake in 1 lakh bases. 1 lakh base jab ye incorporate karta hai growing chain mein, tab ye ek mistake kar sakta hai, ek wrong base incorporate kar sakta hai. It is not a very good record, considering that the E. coli genome contains over 4 million or 40 lakh base pairs. तो इस रेट पर अगर हर 1 लाख पर एक म्यूटेशन होगा, तो एक जनरेशन बनने में लगभग 40 रैंडम म्यूटेशन हो सकते हैं. और 40 रैंडम म्यूटेशन एक इतने छोटे जीनोम में होने पर कोई स्पीशीज बहुत टाइम तक सरवाइव नहीं कर पाएगी. सर, ये मेरी स्लाइड प्रेजेंट हो रही है क्या अभी? हेलो, हो रही है सर. अच्छा, मेरे यू आर नॉट प्रेजेंटिंग एनीमोर, दैट्स व्हाई. ओके सर, please all the participants switch off their audio and video both, because while I am presenting I am not able to see what is going on in Google Meet, and that's why I am supposing that. Okay, Jigyasa Pandey, fine, aap resume kar do presentation ek bar. Prati sir, acha sir, ha ek bar aap resume kar dijiye. Fidelity hai, important slide hai, to logon ko janna chahiye. Aap usi mein jayenge present now mein to resume ho jayega, to resume aa jayega. Present now, उसमें देखिएगा तो रिज्यूम प्रेजेंटेशन आएगा लिख के. एक विंडो नहीं, मेरे पास वही आ गया, वही मैंने प्रेजेंट कर दी. बस सब अब दिखाई दे रही है सर? ये
ओके सर। तो हम लोग बात कर रहे थे कि अगर 40 म्यूटेशन, वो भी रैंडम म्यूटेशंस अगर किसी भी जनरेशन में होते हैं तो उस स्पीशीज का आगे सरवाइव करना बहुत मुश्किल है। एक जो तीसरी हम लोग कैटेगरी देखी थी डीएनए पॉलीमरेजेस की, विच वाज रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, इसकी फिडेलिटी लो होती है, जिसकी वजह से हम लोगों ने देखा है कि जो आरएनए वायरसेस होते हैं वो उनमें म्यूटेशंस बहुत ज्यादा होते हैं, बिकॉज फिडेलिटी ऑफ रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इज लो, द प्रोसेस ऑफ रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन इज हाईली एरर प्रोन, एंड दिस इज प्रिसाइसली द रीजन फॉर हायर नंबर ऑफ म्यूटेशंस इन आरएनए वायरसेस। नाउ डीएनए पॉलीमरेज 3 होलो एंजाइम हैज हायर फिडेलिटी। मैं फिर से याद दिला दूं, कोर एंजाइम भी पॉलीमराइज कर सकता है बट विद वेरी लो फिडेलिटी। होलो एंजाइम में फिडेलिटी बहुत हाई होती है और उसके दो फैक्टर्स हैं, और ये दो फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं चाहूंगा जो स्टूडेंट्स हैं खासतौर से वो बहुत ध्यान दें और अपना जब आंसर करें या कुछ इसको डिस्क्राइब करें डीएनए पॉलीमरेज या रेप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज को, तो इन्हीं टर्म्स में करें। द वेरी फर्स्ट इज द कैनेटिक सिलेक्टिविटी एंड द सेकेंड इज 3' to 5' एक्सोन्यूक्लियस मैकेनिज्म, ऑल्सो नोन एज द प्रूफ रीडिंग मैकेनिज्म। Now this fidelity is high because when a wrong base is incorporated, DNA polymerase stops and then removes the wrong base and then again resumes the synthesis of DNA. So यहाँ पर दो step हुए। पहला step है DNA polymerase का रुक जाना और दूसरा step है उस गलत base को निकालना। DNA polymerase रुकता है kinetic selectivity की वजह से और वो उस रॉन्ग बेस को निकाल पाता है 3' to 5' एक्सोन्यूक्लियस मैकेनिज्म या प्रूफ रीडिंग की वजह से। तो इसलिए जितने भी ऐसे पॉलीमरेजेस हैं जो प्रति साहब आपको दोबारा स्लाइड शेयर करनी पड़ेगी, नीतू भट्ट ने बीच में अपनी स्लाइड शेयर कर दी तो आपको स्लाइड गायब हो गई, आप फिर रिज्यूम करिए। ये प्रॉब्लम नहीं समझ रहे हैं क्या करा जाए, तो स्लाइड एक बार फिर से रिज्यूम प्रेजेंटेशन कर रहा हूं। ठीक है सर, हम ठीक सर। तो पहली चीज काइनेटिक सिलेक्टिविटी और दूसरी चीज 3' to 5' एक्सोन्यूक्लियस मैकेनिज्म और द प्रूफ रीडिंग मैकेनिज्म। तो इसलिए जितने भी ऐसे डीएनए पॉलीमरेजेस हैं जो रेप्लिकेशन करते हैं, रेप्लिकेशन में पार्टिसिपेट करते हैं, उन सब में ये दोनों ही चीजें, एक तो काइनेटिक सिलेक्टिविटी होती है और दूसरा कोई ना कोई सब यूनिट उनकी ऐसी जरूर होती है जिसके जो एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी 3' to 5' एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी उनमें हो। तो दीज टू आर वेरी कॉमन। अब हम लोग जरा सा इसको और स्टडी करेंगे। काइनेटिक सिलेक्टिविटी को मैंने और डिस्कस किया है आगे, लेकिन 3' to 5' एक्सोन्यूक्लियस जो मैकेनिज्म है उसको मैंने छोड़ दिया क्योंकि बहुत कॉमन है, बहुत कॉमनली मिलती है। काइनेटिक सिलेक्टिविटी एक ऐसा टर्म है जो अक्सर हम लोग यूज ही नहीं करते, इसीलिए मैं इसी को थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूंगा। नाउ द काइनेटिक सिलेक्टिविटी, you must remember that DNA polymerase has a single active site, like any other enzyme. DNA polymerase has a single active site which binds with all 4 deoxynucleotides. अब इस information की जरूरत क्या है हमको, why it is important? तो पहले हम देखते हैं आम एक जो enzyme होता है उसमें selectivity या specificity का क्या मतलब है। ये मैंने एक डायग्राम बनाया है, इसमें आप देख सकते हैं कि एक एंजाइम है जिसको मैंने एक येलो कलर के सर्कल से रिप्रेजेंट किया है और दो इसके दो केमिकल स्पीशीज हैं जो बहुत ही क्लोजली रिलेटेड हैं आपस में, दो मॉलिक्यूल्स। उनमें से सिर्फ एक ही मॉलिक्यूल इसकी एक्टिव साइट से बाइंड कर सकता है और उसे हम इसका सब्सट्रेट कहेंगे। एनी अदर मॉलिक्यूल विच इज वेरी सिमिलर इन स्ट्रक्चर एंड फंक्शन टू दिस सब्सट्रेट, even that cannot bind with this active site, and that is why we say that this enzyme is very specific for its substrate. Lekin yahan par kya ho raha hai, DNA polymerase ki jo active site hai, ye active site charon
बेसिस के साथ या हम कहें न्यूक्लियोटाइड्स के साथ, डिऑक्सी न्यूक्लियोटाइड्स के साथ बाइंड कर सकती है। चारों जब एक ही साइट पर बाइंड करते हैं तो इसका मतलब ये हुआ, इट मीन्स दैट डीएनए पॉलीमरेज डू नॉट रिकॉग्नाइज अ पर्टिकुलर बेस। और यहां पर हम लोगों का वो जो एक कॉन्सेप्ट हम लोग थोड़ा सा इसको गलत तरीके से पढ़ लेते हैं कि इट इज वेरी स्पेसिफिक फॉर ए और टी और सी और जी, इफ इट इज ए ऑन द टेम्पलेट इट विल सिलेक्ट टी, इट कैनॉट सिलेक्ट टी, इट कैनॉट रिकॉग्नाइज वेदर इट इज टी और ए और जी और सी। तो दरअसल ये काम होता कैसे इतनी एक्यूरेसी के साथ, वो यहां पर आता है। मैं एक डायग्राम पहले आपको दिखा दूं यहां पर, ये दो, ये मैंने वॉटसन की बुक से, ये मॉलिक्यूलर बायोलॉजी ऑफ जीन से डायग्राम लिया है। और यहां पर ये जो आपको लाइन नजर आ रही है, दिस इज रिप्रेजेंटिंग द एक्टिव साइट ऑफ डीएनए पॉलीमरेज। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इसमें कि इसमें एक पॉकेट है जिसमें ये OH फिट हो सकता है, ये शुगर का जो OH होता है 3'OH। ऊपर एक टेम्पलेट है और ये जहां अगर आपको दिख रहा हो DNTP ये पॉकेट के पास ही, ये एक इनकमिंग बेस है। अगर ये इनकमिंग बेस टेम्पलेट के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड्स बना सकता है या इसने बना लिया है, तब तो डीएनए पॉलीमरेज इसके जो ट्राइफॉस्फेट ग्रुप के साथ ये 3'OH का रिएक्ट का वो कंडेंसेशन रिएक्शन करवा के फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना सकता है। लेकिन अगर एक रॉन्ग बेस आ गया है जो कि एक प्रॉपर वॉटसन क्रिक सेकंड डायग्राम में आप देखेंगे, इफ देयर इज नो बेस पेयरिंग इट कैन नॉट मेक दिस बॉन्ड बिकॉज दीज टू आर नॉट इन प्रॉपर पोजीशन नाउ। लेकिन जैसे अगर हम किसी मूविंग ऑब्जेक्ट को आंख बंद करके पत्थर मारे तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये नहीं लगेगा, लेकिन कभी हो भी सकता है कि लग जाए। तो अगर इसके बाद भी अगर ये कभी एक ये फास्फोडाइस्टर बॉन्ड बना देता है बिना बेस पेयरिंग के भी, तब इस नई कॉन्फ़िगरेशन में रेट ऑफ रिएक्शन बहुत ही स्लो हो जाता है। और इस चीज को मैं थोड़ा सा यहां पर समझाना चाहूंगा, द एंजाइम कैन इनकॉर्पोरेट ए न्यूक्लियोटाइड विद अ वेरी रैपिड रेट ऑफ रिएक्शन टू द 3' एंड ऑफ द ग्रोइंग चेन इफ द न्यूक्लियोटाइड इज इन परफेक्ट वॉटसन एंड क्रिक बॉन्डिंग विद द न्यूक्लियोटाइड इन टेम्पलेट। बट इफ द इनकमिंग न्यूक्लियोटाइड इज नॉट इन परफेक्ट वॉटसन एंड क्रिक बॉन्डिंग विद द न्यूक्लियोटाइड इन टेम्पलेट, द पॉलीमराइजेशन रिएक्शंस बिकम वेरी स्लो। इस नई कॉन्फ़िगरेशन के साथ द पॉलीमराइजेशन रिएक्शन बिकम्स वेरी स्लो, अबाउट 1/1000 टाइम्स। दिस प्रॉपर्टी इज कॉल्ड काइनेटिक सिलेक्टिविटी। सो एक्चुअली द स्पेसिफिसिटी और द सिलेक्टिविटी of this enzyme DNA polymerase doesn't come from the very specificity of the active site, but it comes from the two different kinetics in two different conditions. If the base pair is correct, the kinetics allows a very higher rate of reaction. If the base pair is wrong, the kinetics allows a very slow pace of reaction, almost like stopping the reaction. So this is the kinetic selectivity. आई होप यू अंडरस्टैंड इट। अगर आपको समझ में ना आया हो तो आप बाद में पूछ भी सकते हैं, कोई इसमें खास बात ऐसी है भी नहीं, लेकिन ये आपको अपने आंसर में जरूर इंक्लूड करना चाहिए कि इसकी जो सिलेक्टिविटी है वो काइनेटिक सिलेक्टिविटी है, ना कि एक्टिव साइट की स्पेसिफिसिटी की वजह से। दूसरा है स्टेरिक एक्सक्लूजन, ए वेरी रिमार्केबल फीचर ऑफ डीएनए पॉलीमरेज जो हम लोग अक्सर नजरअंदाज करते हैं, इज इट्स एबिलिटी टू डिस्टिंग्विश बिटवीन राइबोन्यूक्लियोटाइड्स and 2' deoxyribonucleotides, RNTPs and DNTPs, इनके बीच में differentiate करना। जबकि दो factors आप देखिए कि एक तो दोनों के बीच में सिर्फ एक OH का ही फर्क है और दूसरा DNTPs की concentration cytoplasm में RNTPs की तुलना में 1/1000 कम है। The ability looks much more impressive considering that concentration of DNTP is 1/1000 of RNTPs. So DNA polymerase has a very small nucleotide binding site referred to as pocket, which is too small to accommodate an extra OH at 2' position, resulting in steric exclusion of RNTPs from the active site. इस चीज को मैं जरा सा एक डायग्राम से समझाता हूँ। ये पिछले ही डायग्राम से मैंने लिया है और थोड़ा सा इसको एडिट कर दिया है इसके दूसरे पार्ट में, जो राइट हैंड साइड में आपको थोड़ा सा edited portion है, and that is why I have adopted, I am saying I have adapted
molecular biology of gene. So this यहाँ पर फिर से ये जो हरी लाइन है this red curve स्लाइड दिख नहीं रही है स्लाइड दिख नहीं रही है तुम्हारी स्लाइड नहीं दिख रही है सर अच्छा मैम मैं दोबारा इसको करता हूँ दिख रही है स्लाइड दिख रही है सर स्लाइड दिख रही है दिख रही है सर यस सर दिख रही है ये आगे भी बढ़ रही है सर यस सर ठीक है ओके सर अच्छा हमें हम लोग को अभी भी नहीं दिख रही है हमें पता नहीं हो रहा अब नहीं दिख रही है उपाधि जी आप नहीं दिख रही यार अब नहीं दिख रही है ठीक है सर मैं इसको फिर से ना फिर से शेयर कर देता हूँ मेरे ख्याल से मैंने इसको प्रेजेंट नाउ विंडो एंड दिस एंड दिस हाँ अब ठीक है अब ठीक है ठीक है सर मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ थोड़ा इसको जी ओके सर तो यहाँ पर इस एक्टिव साइट में आप देखेंगे कि जो ये नया बेस आया है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड विच इज अ न्यू बेस इनकमिंग बेस इट कैन बाइंड विद दिस एक्टिव साइट बट दिस एक्टिव साइट कैन अकोमोडेट ओनली जस्ट वन ओएच ग्रुप हियर थ्री प्राइम ओएच ग्रुप because it has a single and very narrow pocket ye pocket maine arrow se isko mark kiya hai this pocket is very narrow agar hum dusre slide mein dekhe agar ek ribonucleotide yahan aata hai jisme do oh hain it cannot accommodate two oh groups so ribonucleotides are sterically excluded koi uske liye bahut vishesh mechanism nahi hai sirf sterically Steric means the term steric refers to special arrangement of atoms in a molecule. किस तरह से क्या positions अलग-अलग atoms की हैं एक molecule के अंदर? तो यहाँ पर इस दो OH group की position ऐसी हैं कि दोनों एक ही तरफ होते हैं. And that is why अगर एक ही pocket है तो पूरा का पूरा molecule उस pocket के बाहर ही रह जाएगा. हमको या तो दो pockets चाहिए या एक बहुत बड़ी pocket जो दोनों को accommodate कर ले. और DNA polymerase में ऐसा दोनों ही नहीं होता. सिर्फ एक pocket होती है और इतनी छोटी कि एक ही OH को ये accommodate कर पाए. And that is why ribonucleotides are sterically excluded. So this was the second property, and the third property is processivity. Processive enzymes, हम उन enzymes को कहते हैं अक्सर processivity हम उस ये जो character है ये polymerases के लिए हम use करते हैं कि कितनी देर तक वो polymerization या कितने number of जो इसके मोनोमर्स हैं उसको लगा सकता है अलग अलग एंजाइम्स के लिए प्रोसेसिविटी को अलग अलग तरीके से डिफाइन किया गया है लेकिन पॉलीमरेजेस के लिए ही यूज करते हैं इसको सर एंड इन केस ऑफ डीएनए पॉलीमरेज द डिग्री ऑफ प्रोसेसिविटी इज डिफाइंड एज द एवरेज नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स एडेड ईच टाइम द एंजाइम बाइंड्स ए प्राइमर टेम्पलेट जंक्शन इसको मैं थोड़ा सा एक डायग्राम से आप लोगों को समझाना चाहूंगा ये जो डायग्राम है आप देख सकते हैं ऊपर एक टेम्पलेट डीएनए है उसके साथ एक प्राइमर लगा हुआ है प्राइमर का थ्री प्राइम एंड पर एक ओएच है इसी ओएच में आगे ग्रोथ होगी हमको पता है दो तरीके से मैंने यहाँ पर दो एरो बने हुए नीचे दो तरीके से रिएक्शन होगा द वेरी फर्स्ट स्टेप इज बाइंडिंग ऑफ डीएनए पॉलीमरेज विद द टेम्पलेट विच इज ऑलवेज अ स्लो रिएक्शन और इसके बाद जो रिएक्शन होता है वो दो तरह से होता है जो पहला टाइप का रिएक्शन है वो है प्यूटेटिव नॉन प्रोसेसिव डीएनए पॉलीमरेज मान लीजिए ये जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम जो पीछे हरे से आपको दिखाई दे रहा है एक हरी क्लिप जैसा एक गोला सा दिखाई दे रहा है वो डीएनए पॉलीमरेज है और ये एक नॉन प्रोसेसिव है यानी कि कंप्लीट इसमें कोई प्रोसेसिवनेस नहीं है मैं हम लोग देखेंगे प्रोसेसिवनेस का क्या मतलब है तो अगर एक नॉन प्रोसेसिव एंजाइम है तो ये टेम्पलेट से बाइंड करेगा नंबर वन पहले ही आप स्टेप में देख रहे हैं दूसरे स्टेप में ये एक पीएनटीपी इनकॉर्पोरेट करेगा और फिर किसी भी और एंजाइम की तरह ये हट जाएगा इसे हट जाना चाहिए फिर इसे बाइंड करना चाहिए फिर इसे एक न्यूक्लियोटाइड इनकॉर्पोरेट करना चाहिए और फिर इसे हट जाना चाहिए यानी कि एक बाइंडिंग की एक साइकिल में एक न्यूक्लियोटाइड को इसे इनकॉर्पोरेट करना चाहिए जैसे कि बाकी सब जो एंजाइम्स होते हैं जो सिंपल रिएक्शन को जो ऐसे रिएक्शन जो पॉलीमरेज रिएक्शन नहीं है उनको भी कैटलाइज करते हैं तो सब्सट्रेट से बाइंड करते हैं उसको प्रोडक्ट में बदलते हैं और फिर उसको उससे हट जाते हैं रिएक्शन से So this is what we mean by a non-processive enzyme. But a processive enzyme like DNA polymerase holoenzyme is a highly processive enzyme. जब ये bind करेगा, पहली चीज तो binding ही है, ये bind करेगा,
दूसरा आप देखिए, इट विल कंटिन्यू एडिंग डीएनटीपीज एट द एंड ऑफ थ्री प्राइम एंड ऑफ ग्रोइंग चेन, लगातार ये इसमें ऐड करता ही जाएगा डीएनटीपीज, एक बार बाइंड होने के बाद लगातार ये ऐड करता जा रहा है, दिस इज व्हाट वी कॉल द प्रोसेसिव एंजाइम। एज यू कैन सी द डिफरेंस, जाहिर सी बात है जो प्रोसेसिव एंजाइम होगा, क्योंकि इसने स्लोएस्ट स्टेप जो कि डीएनए पॉलीमरेज की बाइंडिंग थी पहला स्टेप, वो एक ही बार इसने लिया और बाकी पूरा लगातार ये बनाता चला गया, इसका रेट ऑफ रिएक्शन जो नॉन प्रोसेसिव डीएनए पॉलीमरेज अगर कोई है तो उससे बहुत ज्यादा होगा। मुझे लगता है ये चीज क्लियर होगी, कोई इसमें बड़ी बात ऐसी थी नहीं। डीएनए पॉलीमरेज होलो एंजाइम, नॉट द कोर एंजाइम बट द होलो एंजाइम इज हाईली प्रोसेसिव एंजाइम एंड सो आर ऑल अदर डीएनए पॉलीमरेज विच रेप्लीकेट डीएनए, क्योंकि इनको एक बहुत बड़े मॉलिक्यूल को रेप्लीकेट करना है, डीएनए के मॉलिक्यूल को रेप्लीकेट करना है, सो एक पहली शर्त है कि इनकी प्रोसेसिविटी बहुत हाई हो। The high processivity is a result of the ability of DNA polymerase to slide along the template. आपके देखिए यहाँ पर तो second step है processive enzyme का, ये processive enzyme reaction का second step. ये processive इसलिए हो पाया कि अपनी position, original position से slide कर पाया आगे की और move कर पाया along the template. This ability is very important, and this ability comes from a यूनिट सब यूनिट, ये तीन सब यूनिट का या सॉरी ये पांच सब यूनिट से बना हुआ एक छल्ले जैसा स्ट्रक्चर होता है, जो कि डीएनए पॉलीमरेज कोर एंजाइम से तो बाइंड किया ही हुआ है बल्कि अंगूठी की तरह इसने टेम्पलेट स्ट्रैंड और न्यूली रेप्लिकेटेड स्ट्रैंड को भी रख लिया है, बिल्कुल ऐसा जैसे अगर हम अपने उंगली के ऊपर एक स्टोन रखें, एक मोती रखें और उसे बैलेंस करने की कोशिश करें, ये बहुत देर तक हम इसको नहीं रख पाएंगे, लेकिन अगर हम उसको एक अंगूठी में जड़ लें और उस अंगूठी को पहन लें फिर हम बहुत टाइम तक उसे पहन सकते हैं। So this sliding clamp gives ability to gives DNA polymerase ability to slide along the clamp. And third thing that the processivity, सबसे पहले processivity और ये processivity sliding clamp की वजह से होती है. This we must incorporate in our answers or in our discussions, जो कि हम लोग अक्सर भूल जाते हैं. So the ability of DNA polymerase three hole enzyme to slide along the template is because of a protein which completely encircles the DNA and is called sliding clamp. So that is the, that is all I have. The students, especially of postgraduate level, must describe properties of DNA polymerases in these terms rather using general words. So that is the end of my lecture. But if I may dedicate this last slide to my very good friend, Dr. Adarsh Pandey, who is also president of SRBS. And this slide contains a small piece of his favorite, a share from Pandit Brij Narayan Chakbast. Zindagi kya hai? Nasir mein zuhur e tartib. Maut kya hai? Inhi azaabon ka pareshan hona. And I have done a very terrible translation of it, that life is coordination in element and while death is the disharmony of you. मैंने कत्ल कर दिया इसका सर, मुझे माफ कीजिएगा। एंड नहीं नहीं बहुत जबरदस्त, लाइफ इज जिंदगी क्या है ना सिर्फ जरूर है तरतीब, मौत क्या है इन इजाजों का परेशान होना। थैंक यू। सो ओवर टू यू डॉक्टर सुनीता मैम। आई रिक्वेस्ट ऑल द पार्टिसिपेंट्स एंड फैकल्टी मेंबर्स इफ दे हैव एनी क्वेश्चन दे कैन आस्क। आई हैव अ क्वेश्चन मैम। प्लीज। आई जस्ट वांटेड टू आस्क। यस मैम। Yes, I just wanted to ask Dr. Atul Upeti. First of all, I would like to congratulate him for his very nice presentation and very, I mean, it's a very tough topic to discuss, but he delivered it very beautifully. But thank why a Sautera Vyavahar with DNA polymerase 2? Why it was not mentioned in your slide? Because, sir, first of all, एक तो रिपेयर एंजाइम था, मैंने डीएनए पॉलीमरेज उन डीएनए पॉलीमरेज़ के ऊपर था जो रेप्लिकेट करते हैं, और दूसरा ये कि उसकी प्रोसेसिविटी होती है उसमें लेकिन इससे काफी कम होती है। आई जस्ट वांटेड टू इंट्रोड्यूस दीज थ्री टर्म्स, तो जिनमें ये सबसे ज्यादा मिलते हैं अगर मैं उनमें इनमें डिस्क्राइब करूँ, जैसे अगर मैं प्रोसेसिविटी बताऊँ तो डीएनए पॉलीमरेज़ की इससे बहुत कम होती है, देयर इज नो स्लाइडिंग क्लैंप। तो एक बार अगर मैं इनको बता दूंगा
तो अगली बार में उनको डीएनए पॉलीमरेज 2 और डीएनए पॉलीमरेज 1 बल्कि अब तो 5 हैं, बल्कि क्लासिफिकेशन के हिसाब से तो 7 हमारे पास डीएनए पॉलीमरेजेस हैं, उन सबको डिस्क्राइब कर पाऊंगा मैं आसानी से। मेरा आप सभी से अनुरोध है कि मैंने फीडबैक फॉर्म चैट बॉक्स में फिलअप शेयर कर दिया है, तो फीडबैक फॉर्म हैज बीन शेयर्ड एंड स्पेयर ओनली 10 सेकंड्स टू फिल इट अप, 10 सेकंड लगेंगे आपको इसको भरने में। मेरा सबसे आप सबसे अनुरोध है कि आप सब लोग इस फीडबैक फॉर्म को जरूर भरें, चैट बॉक्स में मैंने शेयर कर दिया है, वहां पे क्लिक करके या आप कॉपी करके बाद में भी इसको शेयर कर सकते हैं। एक क्वेश्चन हमारा भी है डॉक्टर अतुल सर, अगर आप अलाउ करें सर प्लीज। मैं ये जानना चाहता हूँ, उस समय याद रखिएगा हम लोग मित्र हैं। जी जी जी, मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि सर आपकी आवाज बिल्कुल क्लियर नहीं है। बोल दिया तो याद गया, आवाज क्लियर आई आप? जी सर जी, उन बुक्स के बारे में बच्चों को बताइए जिनसे आपने डीएनए पॉलीमरेज अच्छे से हम लोग पढ़ सकते हैं। वाटसन सबसे अच्छी बुक, बिल्कुल नाम ले लिया मैडम ने, वाटसन बहुत अच्छी बुक है सर। डीएनए पॉलीमरेज के सारे डायग्राम्स मैंने उसी से लिए हैं और वाटसन बुक बहुत अच्छी है, उसको पूरा पढ़ सके तो बहुत अच्छा है, लेकिन पूरा मैं भी नहीं पढ़ पाया हूँ उसको। सच बात है कि मैं उसके कुछ जो जिन टॉपिक्स में मैं ज्यादा इंटरेस्टेड था और जो बेसिक शुरुआत वाले टॉपिक्स हैं वो मैंने ज्यादा उससे पढ़े हैं। डीएनए पॉलीमरेज बहुत ही अच्छी तरह से उसको डिस्क्राइब किया। थैंक यू सर। ये संदीप प्रमाणिक बंगाल से पूछ रहे हैं कि संदीप प्रमाणिक जी आप माइक पास करते हैं डॉक्टर ऊपर की डायरेक्ट। हेलो सर। हेलो जी जी। हेलो सर, आई हैव अ क्वेश्चन। यस सर, व्हाई डीएनए टेम्पलेट बाइंड्स विद द व्हाई डीएनए पॉलीमरेज बाइंड्स विद द टेम्पलेट एंड व्हाई द रिएक्शन इज सो स्लो। Why the DNA polymerase binds to the template? And then why the reaction is slow? And why the reaction is slow? Okay. पहले मैं बता दूं मुझे क्या समझ में आया जो आपने कहा। आपने पूछा कि DNA polymerase template से bind क्यों करता है, isn't it? तो इसके दो मतलब हो सकते हैं। एक तो ये bind करता ही क्यों है, तो दरअसल तो अगर हमको किसी भी molecule को, मान लीजिए हमको बिजली का तार ही है, जो दो तार होते हैं उनको खोलना हो तो सबसे पहली चीज है हमको दोनों तारों को पकड़ना पड़ेगा और दूसरी चीज उनको बहुत कस के पकड़ना पड़ेगा। अगर हम ढीला पकड़ेंगे तो उन्हें खोल नहीं पाएंगे। सिंस ओपनिंग ऑफ दिस हेलिक्स, ओपनिंग ऑफ दिस टू स्ट्रैंड्स इज द बेसिक रिक्वायरमेंट फॉर द डीएनए, फॉर द डीएनए पॉलीमराइजेशन। डीएनए पॉलीमरेज हैज टू बाइंड विद द टेम्पलेट एंड इट हैज टू बाइंड वेरी टाइटली। ओके ओके, तो इस वजह से करता है। दूसरा, रिएक्शन स्लो क्यों होता है, ये आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा। जो काइनेटिक सिलेक्टिविटी में मैं आपसे डिस्कस कर रहा था थोड़ा, क्योंकि टाइम का कंस्ट्रेंट था, इसलिए जरा जल्दी से स्लाइड निकल गई। देखिए, इसकी एक्टिव साइट बनी हुई है एक न्यूक्लियोटाइड से बाइंड करने के लिए, एक डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड से बाइंड करने के लिए, लेकिन ये बाइंडिंग अप्रोप्रिएट तब मानी जाएगी जब, अप्रोप्रिएट तब होगी जब ये डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड जो टेम्पलेट जो कि इज वेरी क्लोजली योर प्लेस्ड, उन दोनों के बीच वाटसन एंड क्रिक यानी कि जो एटीजीसी जो बेस पेयर होते हैं वो बन पाए। अगर ये बेस पेयर बन गए तो ये ठीक से फिट हो जाएगा इसकी एक्टिव साइट में, एक्टिव साइट विल बी एबल टू एक्मोडेट और एडेड टू द ग्रोइंग रिक्वायरमेंट ऑफ द टेम्पलेट। लेकिन अगर ये फिट ही नहीं हो पाया, यानी कि ये वाटसन क्रिक बॉन्डिंग बन ही नहीं पाई, तो ये ठीक से फिट नहीं हो पाएगा एंड देन द रिएक्शन बिकम्स वेरी स्लो। होता क्या है, मैं आपको एक चीज और बता दूं। जब भी हम रिएक्शन स्लो की बात करें, जब मैं कह रहा हूँ 1/10,000 टाइम स्लो हो जाएगा, तो इसका मतलब यही है कि दरअसल प्रैक्टिकली ये रुक जाएगा। लेकिन जब हम लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं, एक्सपेरिमेंट में एक मॉलिक्यूल नहीं होगा, एक्सपेरिमेंट में कई मॉलिक्यूल्स होंगे। कोई जरूरी नहीं है कि हर मॉलिक्यूल में एक ही जैसा हम लोगों को, हर मॉलिक्यूल में हमको एक ही ऐसा रिजल्ट मिले।
तो जब दो हमको रेट ऑफ रिएक्शंस मिले, एक बहुत हाई और एक उससे 10,000 गुना स्लो, तो हम उसे कह देते हैं कि इट इज प्रैक्टिकली स्टॉप। ठीक है, तो ये दो अलग अलग कॉन्फ़िगरेशन समझ लीजिए इसकी, कि एक कॉन्फ़िगरेशन की जो काइनेटिक्स है वो अलाउ करती है इसको बहुत हायर रेट पर, हायर रेट ऑफ रिएक्शन अबाउट 1000 न्यूक्लियोटाइड्स पर सेकंड, और दूसरा पूरा है बहुत ही स्लो रेट पर अबाउट 1 in 1 second। तो थैंक यू, थैंक यू सर, नेक्स्ट वेरी वेल डिस्कशन सर। तो एक डॉक्टर पेरी जी, एक बस वन सेकेंड जी, आई वुड रियली लाइक योर कमेंट ऑन प्रूफ रीडिंग, बिकॉज ये प्रूफ रीडिंग वाला जो कॉन्सेप्ट है ये अभी भी हमारे यूजी और पीजी के स्टूडेंट ज्यादा उसको सही समझ नहीं पाते हैं। कैसे मतलब हाउ जो उसका मैकेनिज्म है, खास करके द वे यू ब्यूटिफुली डिस्क्राइब्ड हाउ डीएनए पॉलीमरेज फंक्शंस एंड व्हाट आर द बेसिक्स ऑफ इट, नो आई रियली वांट प्रेजेंटेशन इन फ्यूचर जिसमें आप ये डिस्कस करो प्रूफ रीडिंग वाले कॉन्सेप्ट। बिल्कुल बिल्कुल सर, एक्चुअली मैंने इसको थोड़ा सा एकोमोडेट किया था, लेकिन मुझे मैं से बताऊं, मुझे आदर्श पांडे सर से बड़ा डर लगता है, ये ठीक 12 बजे के बाद बोल देते हैं भाई टाइम हो गया। ओके, तीन स्लाइड हटा, एक्चुअली तीन स्लाइड्स और थी जिसमें मैं प्रूफ रीडिंग बताना चाह रहा था। बट प्रूफ रीडिंग ऐसा है कि अधिकतर बच्चे पढ़ते जरूर हैं, एक बार उनकी नजरों से गुजरती जरूर है, जबकि ये काइनेटिक सिलेक्टिविटी वगैरह ये बिल्कुल ही निकल जाते हैं, आपने ये टर्म्स आपने देखा होगा, बच्चे बिल्कुल यूज ही नहीं करते। तो मैं अगले लेक्चर में जरूर रेकमेंडेट करूंगा, बल्कि प्रूफ रीडिंग के ऊपर, क्योंकि उसमें थोड़ा कॉन्सेप्ट दूसरा हो जाता है ना, 3-5 वाला कॉन्सेप्ट आता है स्टार्ट। यस, तो वो एक ब्यूटीफुल चीज है रियली, बिकॉज़ यू हैव एक्सपर्टाइज ऑन दिस टॉपिक, सो आई थिंक इट विल बी बेटर इफ यू विल एक्सप्लेन, अगर फ्यूचर में इस पे कुछ डिस्कशन हो सके तो आई विल बी हैप्पी टू जॉइन इन। मैं बिल्कुल कोशिश करूंगा सर, एक्सपर्टाइज तो मैं, मुझे नहीं पता मेरा कितना है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगा, मैं पढ़ ही रहा हूं, अभी भी सीख ही रहा हूं। तो थैंक यू सर। चलिए फीडबैक फीडबैक फॉर्म शेयर कर दिया गया है, फीडबैक फॉर्म लिखे। एक कमेंट में डॉक्टर पांडे गुप्ता से भी लेना चाहूंगा, बहुत जरूरी है मेरे लिए। श्योर, मोस्ट वेलकम। मैम अपना माइक ऑन कर लीजिए पहले। हाँ मैम, अनम्यूट अनम्यूट होइए मैम, अनम्यूट अनम्यूट। तनुजा मैम, चलिए कोई बात नहीं, मैं समझ गया, वो जितना खुश होके कह रही हैं। तनुजा मैम अनम्यूट हो जाइए, अपना स्पीकर ऑन करिए माइक। अतुल, प्राउड ऑफ यू बेटा, बहुत अच्छा लगा, वेरी वेल एक्सप्लेन, टॉपिक वाज वेरी गुड, एज द स्टूडेंट्स ऑफ एमएससी स्किप दिस फील्ड व्हेन दे एक्सप्लेन दिस क्वेश्चन, सो थैंक यू मैम, वेरी वेल एक्सप्लेन, बट वी वांट सम डिटेल, आई मीन फॉर द स्टूडेंट्स, टाइम वाज लेस, दैट्स द थिंग, but in any next lecture you can explain this topic in some detail for the students. Tumne bahut pyare dhang se samjhaya, shabash, thank you, thank you, thank you ma'am. Dr. Rajen Singh sir yahan par maujood ho, hamare founder member hain SRBS ke, agar wo yahan par maujood ho to main chahunga ki unka ek comment ho jaye. डॉक्टर राजेंद्र सिंह सर, डॉक्टर रोमाना खमाल जी, आप डॉक्टर निशा राघव जी, बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी मैम, कुछ आप बोलना चाहेंगी? यस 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 यस, डॉक्टर उप्रेती, वेरी नाइस वे टू डिस्क्राइब दिस टॉपिक, इट्स यूज्ड टू गेट बाय द स्टूडेंट्स, थैंक यू सो मच, एंड द वे यू हैव डिस्क्राइब्ड द स्लाइडिंग एंड स्लाइडिंग and it holds very nice, thanks, thank you, Dr. Thank you.
ज्यादा क्रेडिट इसमें उस बुक का जाता है जो वॉटसन, क्योंकि उसने बहुत अच्छी तरह डिस्क्राइब किया है, अधिकतर सेंटेंसेस भी उसी से लिए हुए हैं। लेकिन जैसे बताना चाहिए एक एज ए लेक्चरर, तो मतलब यू हैव डिस्क्राइब्ड वेरी वेल, वेरी नाइस सर। अतुल सर, ओके, थैंक यू जी। अतुल सर इसरे टीचर, आई एम कलिंग फ्रॉम चेन्नई चंद्रशेखर यूनिवर्सिटी। ओके अतुल सर, रोमाना कमाल जी बहुत कुछ दिया हुआ है, बट यू एक्सप्लेन इन अ वेरी सिंपल लैंग्वेज, सिंपल वर्ड्स। मैं उतना ही ले पाया डॉक्टर, मैं समझ पा गया सर। टीचर्स की जरूरत इसलिए है, बुक्स में तो बहुत कुछ दिया है, और इसलिए लेक्चर सीरीज ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, क्योंकि हम उसको एक्सप्लेन करें। अरे मैडम, ये डॉक्टर अतुल उप्रेती जो है ना मैडम, ये बड़ा खतरनाक आदमी है, ये पूरी पूरी रात बैठ हाँ, मैंने इसके साथ बड़े पूरे दिन गुजारे हैं, अभी भी गुजार रहा हूँ। हम लोगों ने एक साथ सीपीएमटी पढ़ाई, बड़ा ये मुझसे उम्र में छोटा होते, तजुर्बे मुझसे लाख गुना बड़ा है, मैं हमेशा कहता हूँ ये बात, और इससे सीखता रहता हूँ। हम लोग बैठ के सीखते हैं और बहुत डिस्कस करते हैं तमाम बातें। तो आई थिंक सर, योर वॉइस इज नॉट क्लियर सर, आदर सर। अब ये आज की पता तो हमेशा की मेरी आवाज सबसे अच्छी। हाँ, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है आज। आप कंक्लूड कीजिए अब। सर, बिफोर वी कंक्लूड दिस लेक्चर सीरीज, आई वुड लाइक टू इनवाइट ऑल माय रिस्पेक्टिव स्पीकर्स टू शेयर देयर एक्सपीरियंस अबाउट दिस लेक्चर सीरीज। ऑल द स्पीकर्स, डॉक्टर मधुमिता बटर्जी, आर यू हियर? मैम आप हैं? नहीं सर। डॉक्टर स्वप्निल यादव जी? नहीं, वो भी नहीं है। डॉक्टर वाईके शर्मा, आई रिक्वेस्टेड हिम टू बी टू जॉइन एट 12 o'clock। नहीं सर। डॉक्टर रोमाना कमाल, डॉक्टर रोमाना कमाल प्लीज से फ्यू वर्ड्स अबाउट दिस लेक्चर सीरीज। रोमाना कमाल तो थी अभी जो, शी इज हियर सर, शी इज हियर। कंटिन्यू मैम। हां हेलो हेलो, या प्लीज हेलो जी, बोलिए आप, बोलिए बोलिए। थैंक यू ऑल, ओके मैम, थैंक यू, थैंक यू। ठीक है मैम। हाँ, नेक्स्ट वन इज डॉक्टर प्रीति सिंह, प्लीज से फ्यू वर्ड्स। मैं तो अभी मैंने चार ही दिन हुए हैं यहाँ पर ज्वाइन किए हुए, मैंने चार लेक्चर्स देखने की कोशिश की है। तो मेरे से पहले रोमाना कमाल जी का था, और उसके पहले वाले दिन भी थोड़ा डिस्टर्बेंस आ रहा था, तो आज मतलब अपने लेक्चर में तो पता ही नहीं चल रहा था कि बस मैं बोल रही थी या एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही थी। आज उप्रेती सर का मैंने देखा, काफी अच्छा था। इस तरीके की लेक्चर सीरीज होती रहनी चाहिए, जैसे कि हम सारे लोग नॉलेज को अच्छे से शेयर करें, एक दूसरे के एक्सपीरियंसेस से सीखें और अच्छे से बच्चों को सिखा भी पाए। यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, कल मेरे भी बहुत सारे स्टूडेंट्स थे यहाँ पर, तो मैं देख रही हूँ कि बच्चों में भी इंटरेस्ट सब डेवलप हो रहा है नई चीजें सीखने के लिए, देखने के लिए। तो थैंक यू आदर्श सर, सुनीता मैम, आप लोगों की सोसाइटी अच्छा कर रही है, और इसी तरह करते रहिए सीरीज, हम लोग देखते हैं। थैंक यू प्रीति। The purpose, sir, the purpose of the teachers is to disseminate knowledge. That's why we are running this series, and we will continue this. Now I request Dr. Atul Upreti sir to say few words. Thank you, ma'am. Yes, sir. इस वाली लेक्चर में मैं क्या बोलूं?
इतने अच्छे एमिनेंट लोग यहाँ पर मौजूद हैं, मेरा कुछ बोलना बहुत मुश्किल हो जा रहा है। मैं वैसे ही बहुत नर्वस था। तनुजा मैम यहाँ पर हैं, आप लोग इतने सीनियर लोग हैं, अमित परवेज सर, शंकर मंडल सर, सब मुझसे सीनियर हैं, बहुत कुछ इन लोगों से सीखा है। लेकिन आदर्श सर के लिए मैं ज़रूर धन्यवाद कहना चाहूँगा कि इतना अच्छा इन्होंने एक लगातार लेक्चर सीरीजेज ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं, जिसमें खासतौर से बच्चों के लिए। देखिए वेबिनार वगैरह ऑनलाइन टीचिंग में बहुत हुए, उसमें हम लोगों ने भी पार्टिसिपेट किया, लेकिन ये लेक्चर सीरीज एक बड़ा अच्छा यूनिक आइडिया है। बल्कि हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि क्या हम किसी लैब की वर्चुअल विजिट भी करवा सकते हैं। हम लोग करवाने में अभी तक असफल रहे हैं, लेकिन बच्चों को अगर हम कुछ प्रोसेस वगैरह दिखा पाएँ, जितना इस समय उपयोगी समय का इस लॉकडाउन का हमारे ऑनलाइन एजुकेशन के लिए हो सकता है, उतना ही अच्छा है। एक चीज़ मैं सभी लोगों से कहना चाहूँगा कि हम लोग ऑनलाइन एजुकेशन के बारे में जब बात कर रहे हैं, मेरा कुछ इसमें कंटेंशंस थे, लोग बहुत इसको कंपेयर कर रहे हैं हम लोग जिस तरह से हम ट्रेडिशनल क्लासेस लेते थे। मुझे एक ने कहा हमारे साथ, मैंने कहा पहले आपने क्लास में घुसकर कब पूछा कि गरीब बच्चे आए हैं या नहीं? जब हम हमारे जो कन्वेंशनल टीचिंग है उसको why we are comparing it with online teaching, there is no need, both are different platforms and जो भी आज का देखिए मोबाइल, each and every student has a mobile, अगर उसका इंटरेस्ट है तो वो ऑनलाइन भी लर्न कर सकता है। और फिर जरूरी नहीं है कि वो इसी पर्टिकुलर स्पेसिफाइड टाइम पे हम लोग अपलोड कर रहे हैं उसको, वहाँ से वो बाद में उसको देख सकता है अपनी कन्वीनियंस पे। इसके एक एडवांटेज वो भी है कि जो हमारे कॉलेज में स्टूडेंट्स नहीं आ पाते थे, सम टाइम दे आर डूइंग टू जॉब्स एट ए पर्टिकुलर टाइम, स्टडी भी कर रहा है और जॉब भी कर रहा है, उनके लिए ये तो एकदम लाइक ए बून है, वरदान है उनके लिए कि वो अपना काम भी करें साइड बाई साइड, जो हम लोग ऑनलाइन अपने लेक्चर्स अपलोड करें उनको देखें और उसको वो अपलोड करना जरूरी है। एक्चुअली हम लोग कंटेंट को अपलोड करने की जगह, कंटेंट को ऑनलाइन करने की जगह लोगों को ऑनलाइन कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा मिस्टेक कर रहे हैं। क्योंकि सर जो कंटेंट है वो ऑलरेडी आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, दे आर डिफरेंट लेक्चर्स यू कैन सी, बट द वे अ टीचर एक्सप्लेन्स अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट इज डिफरेंट फ्रॉम द uploaded lectures, there is a difference and in this lecture apart from और सर एक बात जो वेरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि जैसे आपको अगर कोई चीज समझ में नहीं आ रही है तो यू कैन आस्क एट द सेम टाइम और वो आपकी क्वेरी तभी सॉल्व हो जाती है। तभी हम कहते हैं स्टूडेंट से दे शुड आस्क क्वेश्चंस इन द लेक्चर सीरीज। विद दीस वर्ड्स आई वांट टू थैंक डॉक्टर अतुल उपरेती सर, he has given a very informative talk. He discussed the various properties of DNA polymerase. He explained the fidelity of reverse transcriptase. Why we all are suffering from corona danger, pandemic. Danger hai, everyone is scared of corona because of its low low RNA transcriptase fidelity. That's why it is keep on mutating and creating problem for the humankind. Thank you, sir, for explaining this point. This is a very quite informative point. He also explained the three terms which are quite important for the this. If we study this polymerization of DNA, kinetic selectivity, steric exclusion, and processivity. The processivity of our DNA polymerase when it, matlab jab ye bandha when it kept. Bound to this template, then the static exclusion is possible, isn't it, sir? Okay, we will discuss it afterwards. Yes, we will discuss it afterwards. Yes, sir, we will discuss it afterwards. I would like to extend a hearty thanks to all the speakers who has given such an informative language lectures in a simple words.
which is very beneficial for the students. I want to special thank to all the speakers, Dr. Madhumita Bhattarji, Dr. Swapnil Yadav ji, Dr. YK Sharma sir, Dr. Romana Kamal, Dr. Preeti Singh, and Dr. Atul Upreti sir for taking such a relevant topics which are quite informative. And it is in the and these topics are also mentioned in the syllabus of the of our this graduate and postgraduate students. And I want to thank the convener of this lecture series, Dr. Adarsh Pandey sir, for taking this initiative and making it a big success. Thank you so much, sir. And keep on doing all these type of activities. Yes, sir. मैम हमारे को कन्वीनर डॉक्टर रमेश गंगवार साहब टेक्निकली बहुत स्मार्ट आदमी है, पीछे से बहुत हेल्प करते हैं, आप इनका थैंक यू करना भूल गए। नहीं नहीं अभी नहीं, अभी सर थैंक यू चल रहा है, अभी अच्छा अच्छा चल रहा है, चल रहा है। यस सर, यस सर। आई आल्सो वांट टू थैंक द को कन्वीनर ऑफ दिस लेक्चर सीरीज डॉक्टर रमेश चंद्र सर फॉर टेकिंग ऑल द रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द टेक्निकल टीम एंड गाइडिंग अस एंड हिज सपोर्ट। थैंक यू सो मच सर। And last but not the least, I want to thank all the participants who have spared their time and joined us and made it a interactive session by asking questions. Thank you all. Thank you so much. And please join us again in our next lecture series, which is going to be organized from 20th July. Thank you all. Stay safe. Okay, ma'am, before concluding, I just want to add.